जय जगन्नाथ सांग मैंने भाई भाई केमी आपने भल अच्छा सामान आप सेमती भल रुहतु मुझे बहुत भल अच्छी मुझे आसिली आउटे नुआ भिडियो तो सांग मैंने कहवा गले यहाँ कौन कैंपिंग भिडियो नुहे माने मत आप चैनल पूरा मोठू कैंपिंग भिडियो देखा पाइबे यहाँ सामान कौन कैंपिंग भिडियो नुहे मुझे भाविली गोटे जस्ट नॉर्मल ब्लॉग बनैबी और ये ब्लॉग रे मोर पूरा डिटेल्स कहबी माने मु आम घर कौटी मु कौन पढ़े कौन करे पूरा सब डिटेल्स कहबी आउे माने कैंपिंग करिया रीजन कौन सब कहबी आ जो मैंने भी ये विषय सब कमेंट करते से भी आंसर पाइबे से ब्लॉग को एंजॉय देखो जमा भी स्किप करते वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग हबार अच्छी मैंने बेस डेरी नक ब्लॉग आगे को जावा आगुरी जो मैंने चैनल नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब करी ब्लॉग को लाइक करूँ मैंने आपने कौ जिलार भिडियो देखुं कमेंट कर निश्चय कहतु आ बेस डेरी नक फटाफट प्रथम मुझे मो विषय कहबी माने मु कौन पढ़े कौन नहीं सब चलते बेस डेरी करी पूरा मो विषय कहबी हांगाने आप तो मो ना निश्चय जानी मैंने जो मैंने मत मोठ देखी आसन से मो ना जानी कौन आ जो मैंने जानी ना खास मुझे मो ना हो दीपक आम घरटा माने बालेश्वर जिलार गोटे छोट गाँव में से गाँ ना साने मुझे रिविल करना आ समय आसले आपने आगू निश्चय जानीपर आम गाँ कौटी आम घर कौटी सब पूरा डिटेल्स जानीपर एवं साने मुझे कहूनी केवल जिलाटा मन रखुनी बालेश्वर जिलार छोट गाँव में गोटे आम घर आ साने आप जानले आम घर कौटी एवं चलते मैंने मो पढ़ापढ़ी विषय कहि मोर एज हूँ मैंने 17 प्लस आखिनी +2 रे पढ़ुची आ कंप्यूटर भी शिखुची मैंने कंप्यूटर क्लास भी जाऊँगी सब पढ़ापढ़ी चलती आउ मैंने कैंपिंग वीडियो करवा रीजन कौन चलो सहीटा मुझे कहबी मैंने प्राय लोग कमेंट करते कि विषय चलो फटाफट मेन टॉपिक तो हाँ नहीं कैंपिंग वीडियो कर मेन गोटे रीजन कि मोर गोटे ड्रीम अच्छी कि माने गोटे बड़ कैंपर हबार आ गोटे ट्राभेलर हबार ये सांग मैंने गोटे मु स्टूडेंट अच्छी मैंने कुआड़े भी जापारि ना मोर किसी भी इनकम ना आ घर लोक सपोर्ट भी ना से कुआड़े भी मुझे जापारि कैंपिंग करते कि ट्राभेल करते मैंने कुआड़े भी जापारि और भाविली ना एबेठू माने आमर घर पाखटू माने 5 किलोमीटर दूर में जेको सब भल भल प्लेस अच्छी मुझे गुड़ाक जा सब कैंपिंग करी आउ जब मोर चैनल 1K सब्सक्राइब कंप्लीट हो आप भल पाइबा सपोर्ट जब ये आगू कर निश्चय साने आगू जी आ भल भल जगार कैंपिंग करेंगे और नेचर पूरा खूब मजा मस्ती हम आप आगू ये चैनल पर अलग प्रकार सब वीडियो देखा पाइबे आप चैनल को सब्सक्राइब कर रखुद मोर गोटे ड्रीम कि माने ये चैनल रे माने पूरा साने ब्लॉग वीडियो आ जो कैंपिंग वीडियो ट्राभेल वीडियो आउ साने जो हंटेड प्लेस सब जाकि नाइट सर्वाइव कर रही आउ माने हंटेड प्लेस जेको सब हरर एक्टिविटी हम से गुड़ा सब माने सर्वाइव करके आपको देखेबी मो सांग यहाँ गोटे ड्रीम पूरा देखा साने भगवान की इच्छा कौन हो आप भल पाइबा सपोर्ट जब ये आगू निश्चय आगू को जी आप छोट भाई भाभी मत सपोर्ट दिंतु आ जो मैंने सपोर्ट कर दिल से लव यू आधे भाई भाई अच्छे मैंने भाई अच्छे जो मैंने कमेंट करके कहते माने मुझे जो कैंपिंग वीडियो करुँच माने मुझे कहीं पूरा राति रोना से विषय चलते मुझे पूरा खुली कह चल साने मोर जो टेंट रे मुझे साने वीडियो कर देखिए माने कौ भाया टेंट पूरा गोटे कहते पॉलिथिन जो टंबू टांगी तादे मुझे कष्ट मस्ट कर कैंपिंग कर जानते से मोपाई के टोटाल सेफ्टी भी नुहे माने जो मैंने कहते पूरा राति रही हाँ मुझे पूरा राति रही पारि ना मोपाई सेफ्टी नुहे आउ साने मुझे दिने दिने भी माने बहुत कष्ट मस्ट रिस्क नहीं कि पूरा नाइट रोचे हूँ माने मोर जो चैनल 1K सब्सक्राइब कंप्लीट हो मत माने 430 पाखापाखि सब्सक्राइब अच्छा हूँ जो 1K सब्सक्राइब कंप्लीट हो खूब शीघ्र सामान आप 1K सब्सक्राइब कंप्लीट कर दिखाँ कंप्लीट करदेला मुझे भल टेंट ऑर्डर करी टेंट आनी से टेंट रे पूरा अलग प्रकार साने कैंपिंग करी पहाड़ दुनिया आड़े जा सब कैंपिंग करी आ जो मैंने कमेंट कर माने माने घर पाखे कैंपिंग कर माने पहाड़ जा कहीं कैंपिंग करनी तार रीजन हूँ माने टेंटा आउ माने ये तो मैंने कड़े जापर कहली कि माने आम घर पाखटू 5-6 किलोमीटर जेको भल भल प्लेस अच्छी मुझे गुड़ा जा सब कैंपिंग करके आपको देखा आउ हूँ माने मत जब नुआ टेंट आसो कैंपिंग टेंट ताने जाकि सियाड़े पूरा पहाड़ दुनिया आड़े जाने कैंपिंग हम आदि पूरा फुल नाइट रही से टेंट किसी करनी से आप जल्दी जल्दी चैनल 1K सब्सक्राइब कंप्लीट कर दिंतु आमती आप भल पाइबा सपोर्ट आगू रखु साने आज ब्लॉग रे मुझे कहबी आउ आज ब्लॉग यदि भल लगे तार ब्लॉग को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करूँ बाय बाय पुणी देखा आ गोटे दमदार कैंपिंग वीडियो।